हेलो फ्रेंड्स, डेनी क्लासेज में आपका स्वागत है। दोस्तों, राजस्थान हाईकोर्ट एलडीसी के लिए हम टाइपिंग की क्लासेज देख रहे हैं। हमारी 2 क्लासेज कंप्लीट हो चुकी हैं, जिसमें हमने होम रो के बारे में सीखा था और अपर रो के बारे में सीखा था। आज हम दोस्तों बॉटम रो के बारे में सीखने वाले हैं और बॉटम रो में किस तरह से हाथ रखने हैं, किस तरह से हमें टाइपिंग करनी है, वो सारा सब कुछ सीखने वाले हैं। उससे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, राजस्थान हाईकोर्ट एलडीसी के लिए आपका डेनिल क्लासेस टाइपिंग ट्यूटर तैयार हो चुका है। सेम डिट्टो वैसा ही टेस्ट, वैसी ही टाइपिंग जैसी आपके एग्ज़ाम में आएगी, बिल्कुल वैसा ही हमने तैयार किया है। काफ़ी मेहनत के बाद में मैंने ये सॉफ्टवेयर तैयार करवाया है। इसमें आपको सब कुछ डिटेल के साथ हाईकोर्ट का किस तरह से पेपर होता है, क्या क्या चीज़ें हैं जो हाईकोर्ट के एग्ज़ाम में आपसे पूछी जाएंगी टाइपिंग में, सारा डिटेल के साथ उसी तरह ये सॉफ्टवेयर बनाया गया है। अब दोस्तों इसमें काफ़ी एक्सरसाइज आपके लिए फ्री हैं। बाकी हाईकोर्ट एलडीसी की जो स्पेशल टाइपिंग की क्लासेज हैं उनके लिए आपको मात्र 380 रुपये पे करने हैं। शुरुआत में जो 500 स्टूडेंट इससे जुड़ेंगे, वो डाउनलोड करेंगे, उनके लिए केवल 380 रुपये है। बाद में इसकी फ़ीस बढ़ा दी जाएगी। तो आज ही आप डेनिल क्लासेस टाइपिंग ट्यूटर डाउनलोड करें। ये डाउनलोड कैसे करना है वो मैं आपको सारा डिटेल से बता देता हूँ। गूगल पे टाइप करना है डेनिल टाइपिंग ट्यूटर। सबसे ऊपर ही ऊपर आपके सामने डेनिल टाइपिंग ट्यूटर आ जाएगा, वहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपके सामने इस तरह से फ्री एक्सरसाइजेज हैं, ये खुल जाएंगी जो आप फ्री में दे सकते हैं। नीचे जाओगे आप तो आपको यहाँ पे परचेज करने के लिए 3 ऑप्शन मिलेंगे, जिसमें फर्स्ट वाला है, यहाँ पे आप क्लिक कर दोगे तो डेनिल टाइपिंग ट्यूटर डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड हो जाए उसके बाद में पासवर्ड मांगेगा, तो जो सेकंड स्टेप पे आना है आपको यहाँ से इसको बाय नाउ पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सेकंड स्टेप पे क्लिक करोगे आपके सामने ये 380 रुपये पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा। आप यहाँ पे बाई अगेंस्ट कर देना, यहाँ से आप यहाँ पे पेमेंट कर सकते हो। गूगल पे, फ़ोन पे, काफ़ी सारे ऑप्शन हैं यहाँ पे। किसी से भी आप एटीएम कार्ड है आपके पास, उससे पेमेंट कर सकते हो, तो यहाँ से आप इसका पेमेंट कर सकते हो। मात्र 380 रुपये मैंने शुरुआत में इसकी फ़ीस रखी है। 500 स्टूडेंट तक ये फ़ीस 380 रुपये ही रहेगी, बाद में इसकी फ़ीस बढ़ा दी जाएगी। इसमें राजस्थान हाईकोर्ट एलडीसी के लिए काफ़ी टाइपिंग के सेट मिल जाएंगे, यहाँ से आप टाइपिंग कर सकते हो। जल्द ही इसमें अपडेट किए जाएंगे और बाकी जो एग्ज़ाम्स होते हैं उसमें किस तरह के टेस्ट होते हैं वो भी यहाँ पे डाल दिए जाएंगे। ये एक बार आप परचेज कर लेते हो तो लाइफ टाइम आपके लिए फ्री रहेगा, और जब इसकी फ़ीस बढ़ाई जाएगी तब भी आपके लिए तो ये फ्री ही रहेगा। एक बार आपको केवल 380 रुपये पे करने होंगे। तो शुरुआत में इसकी फ़ीस मैंने मात्र 380 रुपये रखी है। जल्द ही आप इसे परचेज कर लें। कमेंट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका आपको लिंक मिल जाएगा। अब हम टाइपिंग के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों। टाइपिंग आपको किस तरह से करनी है। 2 एक्सरसाइज हमारी कंप्लीट हो चुकी है। आज हम बॉटम वाली है उस पर किस तरह से हाथ रखने हैं वो बता देता हूँ। सबसे पहले हमारे हाथ होम रो पे ही रहेंगे। इंग्लिश की टाइपिंग की बात कर रहे हैं हम, हाथ होम रो पे ही रहेंगे। जैसे ASDF, इधर सेमीकोलन LKJ, इस तरह से हाथ रहेंगे। सेमीकोलन LKJ, ये से हाथ रहेंगे हमारे पास। हमें बॉटम रो पे जाना है, इसलिए हम क्या करेंगे, हमारा ये वाला हैंड बॉटम रो पे जाएगा और हम प्रेस करेंगे ZXCVB, फिर ऊपर जाके F, और ये हाथ वापस होम रो पे आ जाएगा। यहाँ से इस हैंड से स्पेस मारेंगे, स्पेस मार के फिर हम क्लिक करेंगे यहाँ पे स्लेश फुल स्टॉप कोमा MNJ, फिर वापस स्पेस मार के ये हाथ ऊपर आ जाएगा इस तरह से। अब ये हाथ नीचे जाएगा ZXCVBF, स्पेस राइट हैंड से ही देना है, ध्यान रखना है। आदत अगर आपकी लेफ्ट हैंड की हो चुकी है तो वो तो दूसरी बात है, बाकी आदत राइट हैंड की डालनी है। ऐसे इस तरह से हाथ रखने हैं ZXCVBF स्पेस, उसके बाद में स्लेश फुल स्टॉप कोमा MNJ, इस तरह से करने हैं आपको। ZXCVBF स्पेस स्लेश फुल स्टॉप कोमा MNJ स्पेस। स्क्रीन पे देख लो अच्छे से किस तरह से आपको टाइपिंग करनी है। इस तरह से आपको हाथ रखने हैं, इसी तरह से करनी है। शुरुआत में आराम से धीरे धीरे करना। आप शुरुआत में देख कर लो, जब हाथ बैठ जाएं तब उसके बाद में कीबोर्ड की तरफ मत देखना, स्क्रीन की तरफ ही देखना। कुछ लोगों के बार बार कमेंट आते हैं कि टाइपिंग में हमें किस तरह का कीबोर्ड मिलेगा। जहां आपके सेंटर आएगा उस सेंटर पे कौन से कीबोर्ड अवेलेबल होंगे वो आपको मिलेगा। सीधी बात है, एग्ज़ाम तक सारे कीबोर्ड पर हमें टाइपिंग करनी है, सब पे सीख कर चलना है, तभी आप टाइपिंग में परफेक्ट हो पाओगे।
एग्ज़ाम तक हम सारे कीबोर्ड पर सीख के चलेंगे, सब पे टाइपिंग करके चलेंगे। जिस तरह से मैं आपको बता रहा हूँ वैसे आप करोगे, उस तरह से चलोगे तो आपकी 50+ स्पीड आराम से बन जाएगी, दिक्कत नहीं होगी। खुद का दिमाग कम लगाना, जिस तरह से बता रहा हूँ उस तरह से करके चलना, 50+ आपकी आराम से बन जाएगी। अब दोस्तों ये वाली एक्सरसाइज आपकी अच्छे से कंप्लीट हो जाए, उसके बाद में आपको क्या करना है, ये सारी प्रक्रिया, ये सब कुछ आपको शिफ्ट के साथ करना है। ये लिटिल फिंगर है राइट हैंड की, से मैं शिफ्ट दबाऊंगा और इधर से मैं प्रेस करूंगा ZXCVBF, ठीक है। फिर इसे स्पेस मारूंगा। फिर ये वाली लिटिल फिंगर है लेफ्ट हैंड वाली, ये शिफ्ट पे चली जाएगी और इधर से मैं करूंगा स्लैश फुल स्टॉप कोमा MNJ और स्पेस। इस तरह से रेगुलर आपको करनी है। स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा, इस तरह से टाइपिंग करके चलो। ये तीनों एक्सरसाइज आपकी अच्छे से कवर हो गई, कंप्लीट हो गई। मुश्किल से 5-7 एक्सरसाइज और करेंगे और आपकी स्पीड शुरू हो जाएगी, स्पीड आने लग जाएगी और धीरे धीरे हम काफ़ी इसमें स्पीड इंक्रीज कर लेंगे। शुरुआत के 1-2 महीने की बात है, उसके बाद में आप परफेक्ट हो जाओगे। थोड़ी इंग्लिश की टाइपिंग हो जाए हमारी, इसमें थोड़ा सा हम परफेक्ट हो जाएं, 20-25 की स्पीड बना लें, उसके बाद में हिंदी की टाइपिंग भी पूरा कंप्लीट सीख कर चलेंगे। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, पहले आप इसको अच्छे से कवर करो, कंप्लीट करो। डेनियल क्लासेस टाइपिंग ट्यूटर ज़रूर से डाउनलोड करना और देखना किस तरह से आपकी हाई कोर्ट में टाइपिंग होती है, किस तरह से इसमें सारा सब कुछ प्रक्रिया होती है। हमने ये सॉफ्टवेयर आपके लिए तैयार किया है, काफ़ी मेहनत से ये सॉफ्टवेयर तैयार हुआ है। आप ज़रूर देखें किस तरह की टाइपिंग आती है और आपको अगर पहले से टाइपिंग आती है, स्पीड है, तो आपका पता लग जाएगा कि आप जब हाई कोर्ट में बैठोगे तो वहाँ पे आपके कितने नंबर आते हैं और क्या होता है, वो सारा यहाँ पे आपको पता लग जाएगा। वीडियो को जितना हो सके आपके दोस्तों में शेयर करें, जो भी आपके फ्रेंड है हाई कोर्ट LDC की तैयारी करें, सबको वीडियो शेयर करें। चैनल पे नए हो तो आज ही इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। थैंक यू।